ना तो पीछे ध्यान में काम गाड़ी में नुकसान हो 20,000 रुपये लगे अगर ग्राम पे 5-6 में हो जाएगा ना रुके साइड देखो हिल तक से रोकन फिर ना रुके बस ही नहीं रुके आग खाली करता आग ले ले आग ले आगे हट जाइए स्लो निकल सकते हो खड्डा जागो कटो फिक्स है 10 ना उठरो नहीं उठ जाता जब तक जा काळा रुको खाली तो भाई बिल्कुल अच्छा एक मैडम से बैठी वही माइनिंग वाली मैडम रसीद काटे जो
Video naman naman kilip ko.